दोस्तों, दरअसल यह लड़का एक ऐसा कलाकार है जो फलों की मदद से कुछ भी बना सकता है। लेकिन आज इसकी मम्मी की तबीयत खराब है और यह अपनी मम्मी की दवाई लेने जा रहा था। तभी इससे दवाई के पैसे कहीं गुम हो जाते हैं और यह परेशान हो जाता है, क्योंकि अगर सही समय पर इसकी मम्मी को दवाई नहीं मिली तो इसकी मम्मी इस दुनिया में नहीं रहेगी। इसलिए यह लड़का उदास हो दवाई वाले के पास जाता है और उसे अपनी सारी कहानी बताता है। इस लड़के की कहानी सुनकर दवाई वाले की आंखों में आंसू आ जाते हैं और दवाई वाला लड़के से कहता है, ठीक है, मैं तुम्हें दवाई दे दूंगा, लेकिन तुम्हें तरबूज से कुछ ऐसी चीज बनानी होगी जो मेरे कस्टमर को अच्छी लगे। और ये लड़का बड़ी लगन और मेहनत से तरबूज से एक अच्छी चीज बनाने लगता है और वह दवाई वाला इस लड़के को बिना पैसे दिए दवाई दे देता है और वह लड़का घर जाकर अपनी मम्मी की जान बचा लेता है। क्या लगता है दोस्तों, आपको हमें एक दूसरे की मदद करना चाहिए। उस दुकान वाले के लिए एक लाइक तो बनता है।